गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश। लेने से पहले आप देखेंगे कि आज डेट 23/7/2020 क्लास LKG है। सब्जेक्ट हमारा इंग्लिश का है। लेसन नंबर 4 इंग्लिश की रीडिंग बुक है आपकी। लेसन नंबर 4 निकालेंगे। इसमें आपको दिए हुए हैं साउंड ऑफ वोवल ई। ठीक है, सबसे पहले हम साउंड ऑफ वोवल ई लिखेंगे। बेटा जिन बच्चों के पास है वो बुक में से देख के लिख लें। पिक्चर नहीं बनानी है, बुक में से देख के साउंड ऑफ ई लिखना है जिस तरह से मैं लिख रही हूँ। देखो, सबसे पहले लिखेंगे एच ई एन, है, एल ई जी, लैक, के ई वाई, सी बी ए डबल एल, बैक, टी ए जी, D E N then, N E T net, J E T jet, क्लियर। इसी तरह से बच्चों को यह काम बोल बोल के करना है। ठीक है बेटा, पिक्चर नहीं बनानी है, सिर्फ आपको साउंड और वोवल ही लिखवाना है। ठीक है, पूरा ये वर्ड में आपको इस तरह से बोल बोल के है